अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का ये वॉइस ओवर बहुत स्पेशल है, स्पेशली फॉर हस्बैंड्स। तो अपने शौहर का दीवाना होना भी ना कितना बड़ा एहसास होता है। चाहा जाना और चाहना दोनों बहुत बड़े फ़ेल हैं। दुनिया में हज़ारों लाखों कपल्स हैं, लेकिन आपको हर जगह हस्बैंड वाइफ में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग देखने को नहीं मिलेगी। शर्फ़ होता है अल्लाह ताला की तरफ से, नवाजा जाता है। अपने शौहर का शुक्रगुज़ार होना, उनकी रिस्पेक्ट करना, चाहना, प्यार करना हर किसी के बस में कहाँ होता है। सबकी ऐसी किस्मत कहाँ होती है। एक इंसान अपनी प्यारी नींद कुर्बान करके अपनी जॉब पे जाता है, वहाँ सारा दिन खज्जल ख्वार होता है, बस आपका स्टैंडर्ड को में आपका जो स्टैंडर्ड होता है ना उसे मेंटेन रखने के लिए। तो फिर उसकी नाशुक्री क्यों। हस्बैंड्स आर वेरी स्पेशल क्रिएशन ऑफ अल्लाह मियाँ। They are so loving and respectful. They deserve all the happiness. Just give a chance to your relationship. Say thanks to them. फिर मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और अपने हस्बैंड को थैंक्स बोलना मत भूलिएगा। सो क्वालिटी आप लोगों ने इसकी चेक कर ली वीडियो में, बहुत 10 आउट ऑफ 10 थी, बहुत अच्छी क्वालिटी थी और मेरी तरफ से 100% रेकमेंड है। मैं इस पर आप लोगों को अनबॉक्सिंग भी करके दिखा दूँगी। वैसे अगर आपको डिटेल वीडियो अनबॉक्सिंग की देखनी है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर ही देख सकते हैं अनबॉक्स की वीडियो। और ये बहुत ज़बरदस्त इससे लुक आ रही है, मुझे कोई भी एडिटिंग नहीं करनी पड़ी बैकग्राउंड पे। तो इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मैं आगे की भी अनबॉक्सिंग आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। टेमो का भी आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करूँगी।